और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर फूट फेंक के मारो या फिर मोमबत्ती, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। तुम हंस मत करो, तुम तो भूतनी से कम नहीं। ले लो, पूरा हॉट पैंट में परिवर्तन हो चुकी। दिखाओ अपना। तो चलिए शुरू करते हैं। यार मित्रों, स्वागत है आप सभी का। तो कैसे हैं आप लोग? होप करते हैं कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम लोग जा रहे हैं पिकनिक। तो दिखाते हैं आप लोगों को कि आगे क्या क्या होता है, क्या नहीं होता है, और पेरवा घाट हम लोग के लिए सफल होता है कि नहीं पिकनिक मनाने के लिए, क्योंकि अभी तक हम लोग निकले नहीं हैं और आगे सुंदर सुंदर लड़कियाँ जा रही है। देखना चाहेंगे क्या? पलटो पलटो दोस्तों, पलटो। ओ चिप देगा, मर जाएगी। तो आगे मिलते हैं बस में। सब इंतजार कर रहे हैं हम लोग कुछ लेने के लिए आए थे। और कुछ ही देर में, कब से निकले थे अभी पहुंच रहे हैं। आपको इतना आलसी लग रहा है ना, पहुंच ही नहीं पा रहे। निकले तो है पर रास्ता, क्या बोल रही है, खत्म होगा रास्ता। रास्ता ही खत्म नहीं हो रहा है। रास्ता खत्म नहीं होता पर हम मंजिल में पहुंच नहीं पा रहे। कहना बस ये चाह रहे हैं। इधर भी लोग पूरा मर हो गई है, जिंदा लाश बन चुकी है। कैसा लग रहा है? हम मनाली पहुंच चुके हैं, बर्फ गिरा हुआ है बाहर इतना सारा। देखिए बर्फ पूरा गिरा हुआ है, बोल रही है लड़की। ठीक है, समझिए। पहुंच चुके हैं हम लोग पेरवा घाट में। मुस्कुराइए, आप पेरवा घाट में है। हंसिए अच्छे से, मुस्कुराइए, आप पेरवा घाट में है। मुस्कुराना भूल गए। ओह माय गॉड, बेचारी रास्ता में इतना परेशान हो गई कि मुस्कुराना भूल गई। तुम हंसो, तुम हंसबे मत करो, तुम तो भूतनी से कम। गजब बेइज्जती है। चुप रहो ना, बकवास। सबका हालत बिगड़ चुका है। यहाँ हम लोग का स्टार प्लेयर फुटबॉल के साथ। इधर सबका खाना वाना भी बन रहा है और हम लोग अभी पहुंच रहे हैं। बज रहा है 2। सब सामान उतार रहा है हम लोग का, बॉयज गैंग उतार रहा है। चलिए मिलते हैं अब एक ब्रेक के बाद। घाट भी पहुंच चुके हैं। तो कैसा लग रहा है? अब अच्छा लग रहा है, बोल सकते हैं। अब से बोल चेंज कर लिए लोग, पूरा हॉट पैंट में परिवर्तन हो चुकी। दिखाओ अपना अपना हॉट पैंट। ओह माय गॉड। अभी सब कहाँ गया रे? सब गायब हो गया। देख सकते हैं पेरवा घाट, कदरा कदड़ी भीड़ है, बहुत ज़्यादा भीड़ है, पर अच्छा लग रहा है पहुँच के। अब भूख भी लग रहा है, तो मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। तब तक बने रहे। तुमको कैसे लग रहा है पहुँच के? शब्दलेस हो गई है, स्पीचलेस। एस्कॉर्ट से पढ़े ना, इसलिए हिंदी इंग्लिश का मिक्सचर हो जाता है। ये रहा पेरवा घाट दोस्तों। ये रही यहाँ की सुंदर सुंदर लड़कियाँ, मतलब यहाँ की नहीं है, इधर से हम लोग आए हैं। ये भैया का है, देख के हंस रहा है, पागल कहीं का। हट, देख के हंस रहा था। हमने नहा धो के रेडी हो गए, मतलब खेल के सब खेल लिए। अब हम लोग घर जाएंगे, खाना वाना खाएंगे, उसके बाद घर जाएंगे। और अभी दीदी लोग उधर चढ़ गई है, अब हम लोग को उधर चढ़ना है, तो आगे उधर चढ़ते हैं। चलो। भयंकर हम लोग का ग्रुप का लोग, जिसके साथ हम लोग आए हैं।
मेरी दीदी लोग कहाँ जा रही है? मेरी दीदी कहाँ जा रही है? इधर देख रहे भात खाओ, ये लोग को कैसे भात खा रही है। वो दे दे खाना का कैसे लग रहा है? इंग्लिश में बोलो ना। It's very delicious. ओ अच्छा। आपको जी? बहुत बेकार सामने खाने का। आपसे कौन पूछा? चुप रहिए। इसको कैसा लग रहा है? अरे मनु कहाँ है? टॉर्च जलाओ तो। इधर देख रहे हैं इसको। पनीर उनीर बताइए। ये लोग पिकनिक में पनीर उनीर खाता है तो। हाँ। अरे हमको कुछ याद आ गया। तभी हेलमेट वाला। वाली थी वाली वाली वाला नहीं था वो लोग, वाली थी हेलमेट। वाली। मेरा बेटा इधर भात खा रहा था स्टाइल में। पानी पानी चिल्ला रही है मछली। तो खाना खा के मिलते हैं दोस्तों एक ब्रेक के बाद। सब खाना खा रहे उधर। अब घर जाना है, हम रास्ते में रुके। कहाँ है वो भी पता नहीं है। लोकेशन में हीटर दिखा रहा है। हीटर किसको बोलते हैं पता नहीं। घर जा रहे हैं, अब रास्ते में मिलते हैं और कुछ कुछ मस्ती करते जा रहे हैं हम लोग। आगे दिखाते हैं आप लोग को और भी कुछ अगर होता है तो। अभी ब्लॉग बहुत थक गए गाइस। शरीर थोड़ा दर्द दे रहा है। थोड़ा नहीं, पूरा ही डैमेज हो गया। यहाँ कहाँ बताए कहाँ वही ना एकदम से हालत खराब हो गया है। तुमको दर्द दे रहा है बहुत जोर से। वही ना पूरा शरीर दर्द दे रहा है। ना चल पा रहे, ना बैठ पा रहे, नाच पा रहे। करे तो करेगा, बाथरूम में नहीं करेगा। क्या बोला तूने? उठ तो गए लेकिन शरीर में आत्मा नहीं आया।